यह गाय बहुत ही मेहनती है। वह दिन भर खेत में कुल्हाड़ी से गणना बोई और सिंचती है। कुछ दिनों बाद गणना बड़ा होता है, पर एक दिन बंदर जाकर उसे तोड़ने और खाने लगते हैं। तब गाय वहां आती है, बंदरों को देखते हैं और भागकर पुलिस को बुलाती है। पुलिस आती है, गाय रोते हुए पुलिस को पूरी कहानी बताती है। पुलिस गाय पर विश्वास करती है और बंदर को पकड़ के जेल ले जाती है। क्या आपने लाइक नहीं दी इस गाय के लिए?